अगर ये 4 डॉग्स किसी घर में दिख जाए तो भूल कर भी उस घर में मत जाना। नंबर 4 पे है डोबरमैन पिंचर। ये डॉग इतना ताकतवर है कि 7-8 आदमियों को तो आराम से संभाल सकता है। नंबर 3 पे है जर्मन शेफर्ड। ये डॉग जितना वफादार उतना ही ताकतवर। नंबर 2 से पहले पिटबुल को बेस्ट मानने वाले वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करो। नंबर 2 पे है रॉटवीलर। ये डॉग इतना अग्रेसिव होता है कि अगर आपने इसके सामने इसके मालिक को हाथ लगाया तो शायद इसके मालिक को जेल जाना पड़े। मजाक से हटके नंबर 1 पे है पिटबुल, एक रियल मॉन्स्टर जो आपके एक इशारे पर टारगेट की धज्जियां उड़ा सकता है। वैसे पिटबुल को कौन हराएगा? कमेंट करो।